अच्छी नींद पाने के लिए रात का खाना जल्दी खाना अच्छे स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। ये आपके वजन को नियंत्रण में रखने और मोटापे को रोकने में भी मदद करता है। आप में से कई लोगों को रात के खाने के बाद मीठी और नमकीन चीज़ें खाने की आदत होती है। हालांकि इससे कई स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। यहाँ कुछ बिंदु दिए गए हैं जो आपको स्वस्थ रहने, प्रतिरक्षा प्रणाली को स्वस्थ रखने और सही समय पर सोने में मदद करेंगे। सुनिश्चित करें कि आप सोने से 2-3 घंटे पहले रात का खाना खा लें। दो 3 घंटे के बाद आप सो सकते हैं। इससे खाना ठीक से पचेगा और आप तरोताज़ा होकर उठेंगे। अगर आप खाने के तुरंत बाद सो जाते हैं तो इससे पेट और हृदय संबंधी समस्याएं हो सकती है। इसलिए स्वस्थ रहने के लिए सुनिश्चित करें कि आप जल्दी खाएं, शरीर को भोजन पचाने दें और फिर 2-3 घंटे के बाद सो जाएं। खाने के तुरंत बाद नींद आना कठिन हो सकता है। जब आप रात का खाना जल्दी खाते हैं तो आपके शरीर को भोजन को ठीक से संसाधित करने के लिए अधिक समय मिलता है। तब आपको रात को अच्छी नींद आएगी। इससे शरीर को आराम मिलता है। जब आप सोने से पहले भारी भोजन करते हैं तो आपका शरीर आराम करने के बजाय भोजन को पचाने में बहुत अधिक ऊर्जा खर्च करता है। खाना पचाने का इंतजार करें और फिर सोएं। ये सर्वश्रेष्ठ है। इससे शरीर को स्वस्थ नींद प्राप्त करने में मदद मिलती है। जल्दी खाना आपको तरोताज़ा होकर उठने और अधिक उत्पादक बनने में मदद करता है। साथ ही ये आपकी भूख को भी नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। ये आपके वजन को नियंत्रित करने में मदद करता है। नहीं तो देर से खाने से आपका वजन बढ़ सकता है। यदि आप रात का खाना जल्दी खत्म कर लेते हैं तो आपके शरीर के पास भोजन को संसाधित करने और आपके ब्लड शुगर के स्तर को स्थिर रखने के लिए पर्याप्त समय होता है। ये आपको सही समय पर खाना खाने में मदद करता है और भूख को नियंत्रित रखता है। जब आप रात का खाना जल्दी खाते हैं तो आपके शरीर को भोजन से सभी विटामिन और पोषक तत्वों को अवशोषित करने का मौका मिलता है। ये आपको सुबह उठने पर और शाम तक ऊर्जा देता है। इसका पालन करें और उत्पादक जीवन जिए। इससे स्वास्थ्य समस्याओं को रोकने में मदद मिलेगी। आप अस्पताल के खर्चों पर भी बचाव करेंगे। तो कृपया ऐसा ही करें।